देखिए दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कौन सा है? यह हेलीकॉप्टर एक आर्मी फाइटर जेट को उठाने की क्षमता रखता है। और तो और इस हेलीकॉप्टर के जरिए पहाड़ी इलाकों में बिजली के बड़े बड़े टावर को भी ले जाया जाता है। तो आखिर इस हेलीकॉप्टर का क्या नाम है, आइए इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़े हेलीकॉप्टर का नाम सिकोर्स्की CH-53 है। इस हेलीकॉप्टर का डिजाइन और निर्माण एक हैवी लिफ्ट और कार्गो हेलीकॉप्टर के रूप में किया गया है। इस हेलीकॉप्टर के जरिए बड़े बड़े लड़ाकू विमानों को आसानी से उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। यह अमेरिकी नौसेना का सबसे बड़ा और सबसे भारी हेलीकॉप्टर है। वीडियो पसंद आए हो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक।